什么问题？For the film, let's have a tease of the show if we can right now, or if not, I'll just talk to Divyendu Sharma. Divyendu. Come on, come on. Someone hand over the mic, please. Oh, sorry. Yeah. Divyendu, I've heard that you're, I mean, of course, we know this about you, ki aajkal aapne apna mattress replace karke, you sleep on scripts. Because there's so many scripts that are coming to you. And do you even have time to read most of them? How do you select the film? No, you obviously have to read them. I mean, and as an actor, you can't complain, man. Right. I mean, if you're getting good scripts, more the merrier. Right. So, yeah, it's a good feeling. And especially OTT gives you so much to express and, you know, play these different characters, which are films. They don't right. at times, you right. know, it's seldom that you get scripts and, you know, you really feel that, achha, ye character hai. But OTT, is that way, it's much more brave, much more expressive. Hmm. So, yeah, it's really nice. I'm really happy. So, did you, before shooting for this film, in fact, I'd like to call up on stage Shweta Basu Prasad and Sheetal Thakur Lovely also. Ladies. Please, please, please come on stage. Someone hand them the mics as well. Yeah. So I want to know from all you guys, I mean, did you know what Shukrano meant before you shot for the film? Yes. You did? I come from no. Delhi, man. I mean, it's written all over there. Really? And come Shukrano ki madad kare, oh. sex clinic, gupt rog. Achha. Shukrano was always part of life. Achha. It should be ideally. But tell me, I mean, what were your first thoughts when you first read about the film or like, you know, it was narrated to you? Maine figure out kar liya tha Shukrano ka. Ji. Thoda pass mein, huh? Hello, I don't think it's working. Yeah, right? It is working. Yeah. So yeah, actually I got the narration first and then the name so that I could like figure out. But not okay. necessarily, mujhe nahi pata tha exactly Shukrano ka matlab kya hota Ji. But because I read it and I heard the narration, toh main samajh gayi thi ki kya baat ho rahi hai. Ji. But now I'm well aware. Shweta, aap bataye, aapko nahi pata tha na? Someone at least on my side, yeah. Mujhe nahi pata yeah. tha. And when I got the narration or film jab puri हमारे डायरेक्टर विष्णुदेव हालदार हालदार जी ने हमें सुनाई थी उसके बाद पता चला व्हाई इज इट कॉल्ड शुक्रानु बिकॉज इट्स इट मे सीम लाइक अ सेक्स कॉमेडी इट मे सीम लाइक इट्स जस्ट अबाउट दैट बट इट्स सो मच मोर देन दैट एंड ऑल्सो कई बार हमारी जो फिल्म सेट है इमरजेंसी एरा के टाइम पे इट्स यूजली स्पोकन विद अ लॉट ऑफ सीरियसनेस विद अ लॉट ऑफ यू नो उस टाइम की जो सोशल पॉलिटिकल सिचुएशन थी हमारी कंट्री में उसके बारे में बट इट्स एक्चुअली The story is about an ordinary man in a not so ordinary situation, environment in the country. और उसका एक strand निकाल के उस story को expand करके एक film बनाना of what you know his world and how it gets affected. I think that is fresh and it's like Divyendu said, it's very brave. But I think it's also possible for OTT. I don't yeah. think it was possible to even think about something like Shukrano as a concept and title even 5 years ago. Yeah. So it's I think it's a great time name for name pe hi hamare A certificate de dete hain. Haan. A plus. Kaise ho sakta hai? Bachchon ko kaise bata sakte hain Shukrano? But you spoke about ordinary man. Yeah. He is no ordinary man because whichever film that he goes into, there's always a pregnant lady around. There was one in Badnaam Gali. Yahan par bhi hai. What is the scene? हाँ दिवेंदु क्या है ये? Yeah, what is this? What's happening? Hashtag Shukrano. In fact, been promoting the film for a long time. For a while, yeah. It was in the pipeline for a long time. I'll like to call on stage a very senior critic, Parag Safekar ji, for a fireside chat, and then we'll go on to the first look. Please, please, sir, come on stage, and someone also arrange the chairs, please. हम जाएँ? नहीं नहीं आप ही के साथ करेंगे ना? अच्छा अच्छा.
need one more. Let me just arrange this a bit, little better. Aise. Thoda aise. सालों तक सिट डाउन इंटरव्यू करने का मुझे लगा आप खड़े खड़े करने का मौका मिलेगा, वही डर गया था मैं. मैंने कहा तो मतलब आप दिल्ली से हैं तो शुक्राणु का मतलब आपने बता ही दिया, पर मुझे लगता है कि आजकल की जनरेशन जो है वो शुक्राणु नाम से, जैसे श्वेता ने भी कहा, शीतल ने भी कहा, बहुत वाकिफ नहीं है. तो आप शुक्राणु का कौन सा हिस्सा इसमें दिखाने वाले, क्या है खासियत? तो सर फिल्म जो है ये जो 75 में जो एमरजेंसी हुआ था, दैट वर्क्स लाइक अ बैकड्रॉप ऑफ द फिल्म. और वो कैसे जो फोर्स स्टेरिलाइजेशन हुआ था, लोगों को पकड़ के जो नसबंदी कर दी गई थी, उसमें एक इंसान की एक लड़के की एक पर्सनल जर्नी वहाँ से शुरू होती है. तो कैसे उसकी ज़िंदगी उससे पहले क्या होती है, उसके बाद क्या हो जाती है, इट्स अ ह्यूमरस टेक ऑन इट बट एट द सेम टाइम डन सेंसिटिवली, बिकॉज ये बड़ी रिसेंट बात है. 75 इतना पुराना नहीं है कि 100-150 साल पुराना हो. कुछ लोग ऐसे अभी भी होंगे जिनके साथ ये हुआ होगा और वो मतलब हैं अभी भी हमारे बीच में. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट था कि फनी हो, लाइट हो, बट एट द सेम टाइम सेंसिटिव हो. तो एज एन एक्टर बड़ा मुश्किल काम है, मुझे लगता है एक्टर्स हमेशा इमोशनल मेमोरी पे काम करने वाला जी होता है. श्वेता आप क्या किस तरह का किरदार यहाँ पर निभा रही हैं? मेरे किरदार का नाम है रीमा और मैं इंदर की पत्नी का किरदार निभा रही हूँ. एंड शी इज मतलब काफी सिंपल, बहुत पोलाइट, बिल्कुल मेरी तरह. ऐसा मान लिया जाए? बड़ी खोली, बड़ी मासूम. हाँ, रीमा बहुत ही पोलाइट, घरेलू, स्वीट सी लड़की है जो यूपी में, दिल्ली के आसपास एक छोटे से कस्बे में या टाउन में बड़ी हुई है और उसके अपने सपने हैं शादी को लेकर, अपने लाइफ पार्टनर को लेकर. And how she is also dealing with what Devendu's character Inder is dealing with. And of course, जब आप फिल्म देखेंगे पता चलेगा कि उसमें भी काफ़ी लेयर्स हैं, काफ़ी कुछ पता नहीं है, कुछ पता है, काफ़ी कुछ सरप्राइजेज हैं. एंड सो वो कैरेक्टर है, वो किरदार है मेरा, काफ़ी लेयर्ड है और एक ग्राफ है जो फिल्म के साथ और बाकी किरदारों के साथ ग्रो करता है. और काफी इंस्पायर्ड है शर्मिला टैगोर जी के लुक से, तो मैं बहुत खुश हूँ. क्या बात है. तो मतलब शर्मिला जी की फिल्मों को देखा आपने या? जी सर, मैं एक्चुअली ऐसे माहौल में बड़ी हुई हूँ जहाँ पर मैंने बचपन से ही काफी सत्यजीत रे, ऋत्विक घटक, बिमल रॉय, ऋषिकेश मुखर्जी, बासु चैटर्जी की फिल्में देखकर बड़ी हुई हूँ. सो फॉर मी इट वॉज, जब विष्णु सर ने कहा कि ये 70s में सेट है एंड इट्स गोइंग टू बी इंस्पायर्ड फ्रॉम द 70s लुक फ्रॉम मुमताज जी एंड शर्मिला टैगोर जी, तो एक देर वॉज अ वॉर्म ग्लो इन माई माइंड, जस्ट द बल्ब जो ऐसे हुआ, बिकॉज आई थिंक इट वॉज अ ब्यूटिफुल एरा और उस टाइम का फैशन बहुत ही यूनिक था. एंड हमने फिल्म में भी इनफैक्ट इन टर्म्स ऑफ स्टाइलिंग फॉर द कैरेक्टर्स एंड एवरी थिंग, इट डज नॉट लुक कैरिकेचरिश, यू नो इट्स वेरी 70s, बट आपको देख कर लगेगा नहीं कि ये कैरिकेचरिश है. सो आई थिंक दैट्स अ रियली नाइस फाइन बैलेंस इन द फिल्म और लुकिंग फॉरवर्ड आई होप पीपल लाइक इट. शीतल आप इसमें किस तरह का, मतलब ये बड़ा ट्रायंगल सा लग रहा है ये. हाँ जी, हाँ जी. तो मेरे किरदार का नाम है आकृति, ये कॉलेज गोइंग गर्ल है दिल्ली में बैक इन 70s. अगेन लुक वैसा ही है 70s की इरा का. हम लोग एक तरह से पहली बार मैं कॉस्ट्यूम ड्रामा सा कुछ कर रही हूँ जहाँ पे एक प्रॉपर गेटअप है एक वर्ल्ड को बिलोंग करने के लिए. और इनका कैरेक्टर भी कैसे ना कैसे करके स्टोरी आगे बढ़ती है तो इनके साथ रिलेशनशिप में, इंदर के कैरेक्टर के साथ रिलेशनशिप में आता है. बट इंदर की ज़िंदगी में क्या क्या चल रहा है विद नसबंदी की जो पूरी स्टेरिलाइजेशन ड्राइव बैकग्राउंड में हो रही है, प्लस इनके साथ उनका क्या रिलेशनशिप है, आई थिंक द होल थिंग बिकम्स अ सिचुएशनशिप मोर देन अ रिलेशनशिप फॉर इंदर एंड मी एंड हर. सो इट एंड उसमें बहुत ही कॉमेडी हो गई है सिचुएशनल. सो आई थिंक इट विल बी रियली फन टू वॉच फॉर पीपल एंड हमें भी मजा आया करते हुए. आई थिंक द मैसेज इज ऑल्सो गोना बी डिलीवर्ड इन द राइट वे, बट इट्स नॉट इट्स अ फन वॉच ऑल्सो. मतलब इट्स ड्रामा फॉर अस, कॉमेडी फॉर द ऑडियंस. मतलब मैं सिर्फ एक अगर इसमें थॉट वाइज अगर सिर्फ सोच के देखा जाए कि अगर हम 70s में होते और ये सच का किस्सा होता, व्हाट योर रिएक्शन? आई मीन ऑनेस्टली इट्स क्वाइट रिडिकुलस. जो मैं एक सीन फिल्म में कर रहा था जहाँ पे ये इस किरदार के साथ जो ये सब होता है, तो ये घर पहुँचता है उसके बाद और बैठता है और
रोता है ये. तो एक्चुअली वो सीन करते हुए आई रियलाइज्ड कि जो सबसे बड़ी चीज़ होती है ना, जो हम वायलेशन जो होता है किसी इंसान का, जब स्टेट ये डिसाइड करती है कि एक इंसान कैसे ज़िंदगी जिएगा और फोर्सफुली उसको डिसाइड करती है, तो सबसे ज़्यादा दुख मतलब क्योंकि बड़ी अजीब सी चीज़ है. आपने ही तो गवर्नमेंट को डेमोक्रेसी है, आपने ही वोट दे के वहाँ बिठाया है और अभी वही आपके साथ ये बात कर रहे हैं और आपकी पर्सनल लाइफ का इतना बड़ा डिसीजन वो ले रहे हैं. सो मोर देन एनीथिंग एल्स वो जो वायलेशन वाला जो फील वाइल डूइंग दैट सीन ऑल्सो. सो दैट्स व्हाई आई सेड इट्स प्रीटी रिडिकुलस कि आप ऐसे नहीं कर सकते किसी के साथ भी कि अब से यही होगा, आप ज़िंदगी ऐसे जियेंगे, नसबंदी कर दो. तो ठीक है, आप एक चीज़ के बारे में हैं, आप पॉपुलेशन कंट्रोल करना चाहते हैं, बट एनीथिंग विच इज़ फोर्स्ड इज़ नॉट गुड. तो अगर मैं होता तो क्रांति कर रहा होता वहाँ. श्वेता आप क्या कहेंगे, मतलब of course it's a shock or it's taking away a very big part of your world, a very big part of your relationship agar aisa kuch hota. Aur jaisa inhone kaha ki you know it's actually your aap ek line koi draw karta hai na, private life, privacy, aap use violate kar rahe hain, aap usme ghus ke implement kar rahe hain, impose kar rahe hain cheeze. So of course it's I don't even know how to react to this because एज एन एक्टर आपने किरदार के लिए मैंने वो रिएक्ट किया है उस सिचुएशन के लिए, बट अगर मैं 70s में होती या किसी के साथ होता तो आई डोंट नो, आई थिंक इट्स कम्प्लीटली अनफेयर एंड शॉकिंग. शीतल, आई एग्री विद बोथ ऑफ देम. आई मीन इट्स आई कांट इवन फैदम कि ऐसा हुआ है सच में. यू नो हम लोग लकीली उस जनरेशन से नहीं है और हम लोगों वी हैव सीन बेटर डेज, बट जब भी इस बारे में बात होती है समटाइम्स आई कांट बिलीव कि ऐसा सच में हुआ था, मतलब लोगों ने पकड़ के कराई है. तो विच इज़ रियली आई मीन इट्स शॉकिंग, इट्स बेसिकली वायलेशन ऑफ योर एग्जिस्टेंस. यू नो यू कांट डिसाइड हाउ आई विल एग्जिस्ट और हाउ यू विल एग्जिस्ट, इट शुड बी अ पर्सनल चॉइस. यू हियर थिंग्स अबाउट स्ट्रे एनिमल्स के साथ ही होता है, यू नो लॉट ऑफ टाइम्स हम जिस एटलीस्ट टाइम में रह रहे हैं, यू नो यू हियर थिंग्स अबाउट दोस्त के पेट को ये करवाया और स्ट्रे एनिमल्स को यू नो उनकी पॉपुलेशन कंट्रोल करवाने के लिए करवाया. तो यू लिटरली कंपेयर योर टू जनरेशन बिफोर के जो लोग होते विद स्ट्रे एनिमल्स, रियली? सो या दे कुड कम अप विद बेटर सिचुएशन. चलिए चलते चलते मैं अपने चाहने वालों को क्या कहेंगे कि आपकी सीरीज का यूएसपी क्या है, क्यों देखी जाए? आई मीन स्क्रिप्ट बहुत अच्छी है इसलिए मैंने ही और करते हुए बहुत मजा आया. इट्स अ पीरियड तो फॉर मी एज एन एक्टर प्रोसेस बहुत अच्छा था कि जब अपने आप को शीशे में देखता था, दोस्त पूछे और टॉप कॉलर्स, तो एक्सटर्नल टू इंटरनल जाने में बड़ा मजा आया, बहुत हेल्प मिली. एंड आप लोग सबको आई मीन देख लो यार, इट्स 14th of Feb, इट्स अ गुड डे, इट्स अ गुड फिल्म. आई मीन इससे ज्यादा क्या, मतलब ट्रेलर, वॉच द ट्रेलर एंड डिसाइड इफ यू वांट टू वॉच इट. या it's a good film, it's a fun ride, so maza aaya. मतलब वैलेंटाइन डे के दिन वाइफ भी है, गर्लफ्रेंड भी है, तो अच्छा ही होगा. चल चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया आपका. उम्मीद करता हूँ कि आपका ये जो शुक्राणु है देश के घर घर में पहुंच गया. थैंक यू सो मच.